हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज आपके लिए लेके आया हूँ कैसियो 6300IN, जो एक इंडियन मॉडल है। चलिए इसको देखते हैं। ये है इसकी बॉक्स, जो कि AR रहमान जी ने एम्बेसडरिंग किए हैं, इसका ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। ये कीबोर्ड ऐसा दिखता है। इसमें कुछ हाईलाइट फीचर दिया गया है। जैसे आपको बताया, ये इंडियन कीबोर्ड है, इसीलिए इसमें 20 इंडियन टोन दिया गया है और 12 इंडियन रिदम दिया गया है, जिसमें तबला, हारमोनियम, सितार, सरोद, शहनाई, संतूर ये सब भी आता है। ये खाली कीबोर्ड भी नहीं है, ये सीक्वेंसर का काम करता है, मिक्सर का काम करता है। इसमें यूजर रिदम, यूजर टोन ये सब हम एडिट कर सकते हैं। मतलब ये थोड़ा आपको स्टूडियो वाली काम भी करने के लिए हेल्प करेगा। इसमें आपको कनेक्टिविटी मिल जाता है, मिडी केबल, जो कि आपका नॉर्मल USB केबल होता है, प्रिंटर में यूज करते हैं। उसको यूज करके हम डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। डाटा मतलब जैसे कि हो गया हमारा मिडी फाइल्स, कोई PC से कीबोर्ड और या कीबोर्ड से PC ले सकते हैं। SD कार्ड लगा के भी कर सकते हैं। इसमें AHL दिया गया है, जो कि कैसियो का साउंड टेक्नोलॉजी है। काफ़ी अच्छी आवाज़ आती है इसमें। ये देख लेते हैं साइड का ओवरव्यू। एक्चुअली दोस्तों, मैं ये ऑफलाइन लिया हूँ। ये 15,000 का आया मेरे को विथ बैग। भाटिया म्यूजिक वहाँ से लिया हूँ, खाना मार्केट, न्यू दिल्ली। बहुत ही अच्छी दुकान है, ओनर बहुत ही फ्रेंडली है। आप चाहे तो वहाँ से जा सकते हैं और ले सकते हैं। ये है भाटिया म्यूजिक से जो बैग लाया था, ये है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का पैडिंग दिया गया है, बहुत ही हैवी ड्यूटी पैडिंग, जो आप कहीं भी ले सकते हैं। यहाँ पे एक पॉकेट आपको कीबोर्ड के लिए, यहाँ पे अडाप्टर वगैरह रखने के लिए या कुछ सामान रखने के लिए दिया गया है। 2 हैंडल आपको मिलता है, या फिर आपको बैकपैक जैसे स्ट्राफ मिलता है। ये वैसे 1500 के करीब करीब है बैग। मैंने कीबोर्ड के साथ लिया, इसलिए मेरे को 1000 रुपये में मिला है। क्वालिटी एकदम डिसेंट है पैसे के हिसाब से। चलिए हम दोस्तों इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। अब देख रहे हैं बॉक्स खोलने के बाद कुछ ऐसा दिखता है। ये यहाँ पे 2 थर्मोकोल दिया गया है। चलिए पहले थर्मोकोल को खोलते हैं, तो साइड में रखते हैं। इसमें आपको नोट स्टैंड मिल जाता है, अडेप्टर भी मिलता है। इसमें कासियो का ओरिजिनल काफ़ी अच्छा क्वालिटी का अडेप्टर मिलता है। मैं आपको दिखाता हूँ, पहले अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ, उसके बाद आप। जिससे दोस्तों आप देख रहे हैं, हम अनबॉक्सिंग कर चुके हैं। ये रहा आपका कीबोर्ड और इस सब एक्सेसरीज मिलता है। ये आपका नोट स्टैंड आ जाता है, पैक है ये भी। ये आपका आता है जो भी आपका मैनुअल वगैरह, यूजर गाइड, अडेप्टर, बस इतना ही सामान आता है इसके साथ। चलिए इसके कवर एक बार हटाते हैं। जैसे आप दोस्तों देख रहे हैं, हम अनबॉक्सिंग कर चुके हैं कैसियो 6300IN का, जो कि एक इंडियन वर्जन है। क्या क्या एक्सेसरीज मिलता है देख लेते हैं। नोट स्टैंड है, जिसको हम खोल चुके हैं। ये रहता है आपका नोट स्टैंड। चलिए इसको लगा के भी देख लेते हैं। ये पावर अडेप्टर है, ये 2 हिस्से में आता है। ये यूजर गाइड है। जैसे आपको पता है, ये इंडियन एडिशन है, इसलिए 2 लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश में दिया है। और नोट्स का डिटेलिंग दिया है, कौन सा नोट्स कितने नंबर पे आ रहा है या कौन से सेक्शन पे आ रहा है। चलिए यूजर मैनुअल को हम साइड रखते हैं। पीच वेंडर है, 61 कीज का कीबोर्ड है ये। जैसे आप देख सकते हैं, यहाँ पे डायल दिया है। रिकॉर्डिंग के लिए SD कार्ड वगैरह में रिकॉर्डिंग के लिए दिया है। यूजर रजिस्टर्ड बटन दिया है।
कुछ भी आप पैटर्न यहाँ पे रजिस्टर करके रख सकते हैं क्विक एक्सेस के लिए। वॉल्यूम का बटन, पावर ऑन ऑफ का बटन। यहाँ पे आपको इस साइड में रिदम का ऑप्शन मिल जाता है और दाहिने साइड में टोन्स का। यहाँ पे इंडियन टोन्स के लिए अलग ही दिया गया है, जैसे आप देख सकते हैं इंडियन टोन्स के लिए अलग ही बटन दिया गया है, वैसे ही रिदम के लिए भी अलग ही बटन दिया गया है, जैसे आप देख पाएंगे। काफ़ी अच्छा इंटरफेस है और बिगिनर्स या मिड रेंजर के लिए तो ये सही है। ये रेंज दोनों साइड आपको स्पीकर मिल जाता है, डुअल लेयर के स्पीकर। इसकी आवाज़ बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अच्छी है। आपको आवाज़ भी सुनाऊंगा, चलिए इसको एक बार लगा देते हैं। इसका पीछे का भी साइड देख लीजिए, पोर्ट वगैरह। ये जैसे आप देख पा रहे हैं कैसियो का ब्रांडिंग दिया गया है। ये एसडी कार्ड स्लॉट है, यूएसबी केबल के लिए दिया गया है टाइप बी, जो कि आपका घर में प्रिंटर वगैरह में यूज होता है। और इस साइड आएंगे, ये है सस्टेन पेडल का ऑडियो इन, कोई फ़ोन वगैरह लगा के फ़ोन से गाना वगैरह डाल सकते हैं। इसके बाद आया आपका लाइन आउट। यहाँ पे लाइन आउट अगर आप स्पीकर लगाना चाहते हैं यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ पे फ़ोन वगैरह लगा सकते हैं, माइक्रोफोन। ये रहा आपका पावर अडोप्टर का पोर्ट। इस साइड में भाटिया म्यूजिकल्स उन्होंने अपना स्टिकर लगाया हुआ। अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो ये वाला आपको नहीं मिलेगा, ये वहीं पे लगा के देते हैं अपना एडवर्टाइजमेंट के लिए। चलिए इसको ऑन करते हैं दोस्तों। तो आप देख पा रहे हैं कि हमने नोट स्टैंड भी लगा दिया, पावर अडोप्टर भी यहाँ पे लगा चुके हैं हम। चलिए इसको ऑन करते हैं। ये रहा इसका पावर बटन। जैसे ही आप ऑन करेंगे स्क्रीन चालू हो जाएगी। ये है इसका बेसिक, जो कि आपको आएगा बेसिक टोन्स। ये वाले आप वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। वॉल्यूम को मैक्सिमम ऑन कर दिए हैं। अब देखिए कैसा साउंड आ रहा है। बिना सस्टेन पैडल का देखिए कितना डेप्थ है। यहाँ पे आप रिदम सेलेक्ट कर सकते हैं। हम जैसे सेलेक्ट कर रहे हैं, मान लीजिए, चलिए पहले से ही देख लेते हैं ये वाला। आप टोन को चेंज करना चाहे, रिदम चेंज करना चाहे, गरबा, खेरवा, डांडिया, ये सब इंडियन रिदम है। तीन ताल, भजन, छाप ताल है, रूपक है, इंडियन पॉप, बॉलीवुड गाने वाने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जिससे वर्ल्ड में जाइए,
रिदम ऐसे बदलते रहेगा। रिदम के साथ आप कोई भी ले लो, या आप चाहिए अभी ग्रैंड पियानो लेते हैं हम। जैसे आप देख पा रहे हैं ये सारे ग्रैंड पियानो। अगर हम स्प्लिट करते हैं यहाँ से ये बदल जाते हैं, ये अलग ही आएगा दोनों। चलिए दोस्तों, शुक्रिया, धन्यवाद मेरा ये वीडियो देखने के लिए। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को लाइक करिए। थैंक यू दोस्त।